हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे एक न्यू वीडियो में। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, हमारे पास एक मिक्सी का ओल्ड मॉडल मोटर है दोस्तों। इसमें दिक्कत क्या है दोस्तों? इसमें दिक्कत बस इतनी है कि इसमें चलने पे बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है। तो चलिए दोस्तों, इसकी आवाज़ का हम पता लगाते हैं। तो हमने दोस्तों देखा, तो यहाँ पे दोस्तों हमने जब इसे देखा तो यहाँ पे दोस्तों इसका बुश कटा हुआ है। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, शाफ्ट दोस्तों हिल रही है, यानी कि बुश कटा हुआ है। तो बुश दोस्तों अभी हमने अनुमान लगाया है कि यहाँ पे बुश कटा हुआ है। तो इसे दोस्तों फाइनली चेक करते हैं। तो चेक करने के लिए दोस्तों इसके स्क्रू खोलने होंगे। तो चलिए दोस्तों इसके स्क्रू खोलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों पेचकस की मदद से हम दोस्तों इसे खोल लेते हैं। तो फटाफट से दोस्तों सबसे पहले हम मोटर खोल लेते हैं, वरना वीडियो लंबा हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम बताते हैं आपको पूरा तरीका। तो जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, मोटर हमारा खुल चुका है। तो इससे हम दोस्तों सबसे पहले कुछ इस प्रकार से अलग करते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कितना ज़्यादा यहाँ पे दोस्तों ये हो रहा है। यहाँ पे दोस्तों ये कमर्शियल है, तो इसीलिए इतना मोटा स्टार्टर दिया हुआ दोस्तों। तो देख सकते हैं पुराने ज़माने का ये दोस्तों ओल्ड मॉडल का स्टार्टर है। कितना हैवी दोस्तों दे रखा है यहाँ पे मोटर। तो यहाँ सबसे पहले दोस्तों ये वाला कार्बन हमें साइड करना होगा और फिर इसे निकालना होगा, तभी ये सही से निकलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों कार्बन कुछ हम इस प्रकार से छुड़ा लेते हैं। तो इसे दोस्तों हम पहले साफ़ कर लेंगे पूरा,
फिर दोस्तों इसे हम निकालने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे दोस्तों ये पत्ते निकले हैं इसमें, और ये बुश निकला है इसका खराब। ये दोस्तों हमने एक नया बुश लगाया हुआ है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ये वाली पत्ती लगेगी। तो यहाँ जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं, हमने दोस्तों इसका जो बुश चेंज करना था दोस्तों बस चेंज कर दिया है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने नया बुश लगा दिया है, और यहाँ पे दोस्तों इसमें हमने नया मोबिल भी डाल दिया है, और इसे दोस्तों हमने लॉक कर दिया है। और यहाँ हम दोस्तों आप इसे आर्मेचर को इसमें डालकर दिखा देते हैं। तो जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं बिल्कुल ही स्मूथ घूम रहा है ये। तो चलिए दोस्तों अब हम इसे फटाफट से फिट कर देते हैं। तो यहाँ पे तो यहाँ पे दोस्तों अब हम इसे जल्दी से फिट कर देते हैं। यहाँ पे दोस्तों स्क्रू हमने खोल लिया है, और इसका दोस्तों इसमें जो ये छर्रा पड़ा होता है ये भी दोस्तों हमने अलग कर लिया है, क्योंकि दोस्तों जब हम इसे पूरा फिट कर लेंगे उसके बाद इसे हम सेट करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पे रोटर डाल लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने रोटर इसमें डाल लिया है। तो यहाँ पे दोस्तों इसमें हमने मोबिल डाल दिया है। और अब हम दोस्तों इसे करेंगे टाइट।
फटाफट से दोस्तों इसके स्क्रू हम टाइट कर देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमने छर्रा डाल दिया है, इसमें जो लगा होता है, और अब हम यहाँ पे दोस्तों इसका स्क्रू भी टाइट कर देंगे। तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ नट हमने कस दिया है और छर्रा भी डाल दिया। अब देख सकते हैं दोस्तों कितना ही स्मूथ हमारा ये मोटर घूम रहा है। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पे इसे सेट करते हैं और इसमें कार्बन लगाते हैं। यहाँ पे दोस्तों कार्बन हमारे टूट चुके थे, तो हम इसकी जगह पे दोस्तों नए दूसरे कार्बन लगाएंगे। यहाँ पे दोस्तों हम नए कार्बन इसमें दोस्तों लगा देते हैं। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे हम नए कार्बन लगा रहे हैं। तो यहाँ पे दोस्तों कार्बन लगाने के बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार से यहाँ पे हम दोस्तों इसे फोल्ड कर देंगे। इस प्रकार से दोस्तों हमने फोल्ड कर दिया है। इधर भी दोस्तों हमने नया कार्बन लगा दिया है, यहाँ पे भी दोस्तों हमने नया कार्बन लगा दिया है और मोटर हमारी बहुत ही स्मूथ चलने लगी है। तो चलिए दोस्तों इसे हम फटाफट से फिट करते हैं। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले इसके तार हम दोस्तों यहाँ पे नीचे डाल लेते हैं। इसका सारा सिस्टम हम नीचे कर लेंगे। यहाँ पे दोस्तों मोटर हमारी बैठ चुकी है। एक बार हम दोस्तों इसे चेक कर लेते हैं। लीड बदलती है। तो चलिए दोस्तों हम एक बार अब इसके मेन लाइट लगा के चेक करते हैं कि हमारी मिक्सर सही से कंप्लीट हो गई है। तो यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से ये हमारा अब वर्क करने लगी है। तो चलिए दोस्तों मोटर कैसे घूम रहा है या नहीं घूम रहा है, तो इसके लिए दोस्तों थोड़ा सा हम इसमें टेप लगा के आपको चेक करा देते हैं। और यहाँ पे दोस्तों बिल्कुल ही पूरी आवाज़ ख़त्म हो चुकी है मोटर की। देख सकते हैं दोस्तों बिल्कुल ही आवाज़ ख़त्म हो चुकी है पूरे मोटर की। देख सकते हैं दोस्तों ये वाला बुश हमने चेंज किया और दोनों कार्बन चेंज कर दिए हैं। तो ये दोस्तों बिल्कुल ही स्मूथ चलने लगी है और अब इसमें कोई भी दिक्कत नहीं। तो चलिए दोस्तों इसे फटाफट से हम इसे फिट कर देते हैं। वाकपन है। यहाँ पे दोस्तों चारों स्क्रू हम लगा देते हैं, इसे बिल्कुल अच्छी तरीके से फिट कर देते हैं। फिर एक बार आपको चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मोटर हमने सेट कर दी है
मोटर हमारी बिल्कुल अच्छे तरीके से सेट हो गई है और अब हम इसे बंद कर देते हैं। तो इसे फटाफट से दोस्तों हम इसे टाइट कर देते हैं। यहाँ पे दोस्तों मिक्सर हमारा बिल्कुल बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए दोस्तों इसे हम चेक कर देते हैं। बिल्कुल भी आवाज़ नहीं बची है और दोस्तों इसमें हमने वो चेंज कर दिया है और ये बिल्कुल अच्छी कंडीशन में तैयार हो गई है। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।